नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके और हमारे यूट्यूब चैनल प्राचीन विज्ञान पर। दोस्तों, आज एक बार फिर से हम लोग बात करेंगे स्वप्न विज्ञान एवं स्वप्न शास्त्र से जुड़े एक नए सच के बारे में। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि यदि आप अपने सपने में यह देखते हैं कि मुर्दे के शरीर से आवाज़ आ रही है, तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, किस ओर संकेत करता है सपने में यह स्वप्न देखना। क्या यह सपना आपके लिए अच्छा हो सकता है या फिर बुरा? तो आइए जानते हैं। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र एवं स्वप्न विज्ञान के अनुसार सपने में यदि आप मुर्दे के शरीर से आवाज़ आती हुई देखते हैं, तो यह इस ओर इशारा करता है दोस्तों कि निकट भविष्य में आपका बना बनाया काम बिगड़ सकता है। इस समय पर दोस्तों आपको सावधान और बिल्कुल सतर्क रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। धन्यवाद।